हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। DS इलेक्ट्रॉनिक्स में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मेरे पास एक एम्पलीफायर रिपेयरिंग के लिए आया है, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं। PBT 701 मॉडल है फ्रेंड्स, जो कि ज़्यादातर स्ट्रेंजर कंपनियों में इस प्रकार के सिस्टम लगे होते हैं। दोस्तों, ये मेरे पास रिपेयरिंग के लिए आया है। ग्राहक इसमें बता रहा था कि ये कभी चलते चलते फ्रेंड्स इसका आवाज़ दब जाता है, मतलब बंद हो जाता है, और कभी चालू हो जाता है। तो ये समस्या इसमें है। तो आज हम इसको रिपेयरिंग करेंगे और ये समस्या कहाँ से आता है उसका समाधान आप लोगों को बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो पर लास्ट तक के बने रहे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, स्ट्रेंजर का हमारा PBT 701 मॉडल है फ्रेंड्स, जो कि हमारा ये 1000 वाट का है। तो इसके बैक कवर को आपको दिखा दोस्तों, पीछे साइड को यहाँ पर देखिए एक कूलिंग फैन लगा हुआ है, और यहाँ लाइन इन लाइन आउट वाला यहाँ ऑक्स सर्किट दिया गया है फ्रेंड्स। और ये 4 ओम को सपोर्ट करता है फ्रेंड्स। कॉमन 2 ओम और 4 ओम्स का स्पीकर इसमें हम चला सकते हैं, 2 टॉप चला सकते हैं दोस्तों। और पीछे में 70 ओम और 100 वोल्ट का, ये मतलब 70 वोल्ट 100 वोल्ट का भी ऑप्शन दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले इसको सीरीज पर लगा कर देखते हैं दोस्तों। पावर देते हैं यहाँ पर। तो देखिए, पावर मैंने यहाँ पर दिया और एम्पलीफायर हमारा ऑन हो गया फ्रेंड्स। ऑन का इंडिकेटर दिखा रहा है, और यहाँ पर हम ऑक्स लीड वायर यहाँ कनेक्शन किए हुए हैं फ्रेंड्स। और यहाँ देखिए, हम 8 इंच का एक छोटा सा बॉक्स लगाए हुए हैं, जो कि हमारा चेक करने के लिए फ्रेंड्स। और इसके वायर को फ्रेंड्स हम यहाँ पर प्रॉपर कनेक्ट कर चुके हैं। यहाँ पर पंखी हमारा चालू हो गया है दोस्तों। और ये देखिए, स्पीकर का वायर यहाँ जुड़ा है, और ये हरा वाला वायर जैसे जुड़ा है दोस्तों। तो मैं अब इसको वॉल्यूम को थोड़ा सा तेज़ करता हूँ दोस्तों। ये देखिए, तेज़ किया, और जैसे हम इसको टच करते हैं तो जो लेवल वाला मतलब लाइट है फ्रेंड्स, वो ग्लो हो रहा है, ये देख सकते हैं। जैसे ही हम ये देखिए और बढ़ा दिए तो और ग्लो हो रहा है, लेकिन हमारे स्पीकर से किसी भी प्रकार से आवाज़ नहीं आ रहा दोस्तों। और आपको लग रहा होगा कि हाँ, ये स्पीकर ख़राब हो गया, फिर वायर वायर की समस्या है। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, ये मेरा चेक करने वाला स्पीकर है, ये सही है दोस्तों। तो इसमें एम्पलीफायर में ही समस्या है फ्रेंड्स। ग्राहक बोल रहा था कि जब ये चलते चलते अचानक सही हो जाता है, आवाज़ निकलने लगता है, और कभी कभी बंद हो जाता है। तो इस समस्या को ठीक करेंगे दोस्तों। कहाँ से आते हैं ये समस्या, ये जानकारी आप लोगों को देंगे। तो प्लीज़ वीडियो पर लास्ट तक के बने रहिए, और इसकी बिल्कुल भी ना कीजिए दोस्तों। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसके पावर सप्लाई को ओपन करते हैं दोस्तों, और हम इसके कैबिनेट को खोलेंगे कि अंदर में कोई चीज़ की समस्या थोड़ी है, क्योंकि बाहर से तो हमारा सब चीज़ सही दिखा रहा है दोस्तों। ना यह ओवरलोड है, ना ये टेम्परेचर वाला किसी प्रकार से लाइट नहीं जलता है। मतलब हमारा अंदर में किसी प्रकार से शॉर्ट सर्किट वाला समस्या नहीं लग रहा है फ्रेंड्स। वायर वायर का हो सकता है। तो सबसे पहले मैं इसके ऊपर के ये कवर को निकालता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, एम्पलीफायर को मैं यहाँ पर ओपन कर चुका हूँ, और यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से दिखता है फ्रेंड्स। हम जब ओपन करते हैं एम्पलीफायर को, तो ये इसका चैनल है फ्रेंड्स, जहाँ पर हमारे यहाँ पर देखिए ट्रांजिस्टर लगे हैं। NPN और PNP ट्रांजिस्टर लगे हैं फ्रेंड, 5200 और 1943। इस प्रकार से चैनल बनाया जाता है। और ये मेन SMPS ट्रांसफार्मर है फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं। ये फिल्टर कैपेसिटर है, और ये हमारा आउटपुट ट्रांसफार्मर है फ्रेंड्स, आउटपुट ट्रांसफार्मर, जहाँ से स्पीकर को आउट निकलता है फ्रेंड्स। स्पीकर के लिए यहाँ से कनेक्शन निकलता है। तो दोस्तों, ये इस प्रकार की समस्या फ्रेंड्स ये आउटपुट ट्रांसफार्मर से ही आता है दोस्तों, क्योंकि मैं इसके फॉल्ट को और एक बार रिपेयर कर चुका हूँ दोस्तों। तो इस प्रकार के फॉल्ट एक और एम्पलीफायर आया था, उसमें रिपेयरिंग किए थे, और इसमें भी आउटपुट ट्रांसफार्मर में काम किया गया है। तो ये यहाँ पर देख सकते दोस्तों, यहाँ ये देखिए किस प्रकार से जॉइंट वगैरह लगाया गया है। और ये ट्रांसफार्मर हमारा एल्युमिनियम का है। तो ज़्यादातर दोस्तों इस एल्युमिनियम के ट्रांसफार्मर में ही इस प्रकार से समस्या देखने को मिलता है। और ये देखिए दोस्तों, ड्राइवर बोर्ड यहाँ पर लगा हुआ है इस प्रकार से, और यहाँ पर हमारा जो वॉल्यूम बेस ट्रिबल और मिड वाला जो बोर्ड है फ्रेंड्स, वो यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों, मैं जब इसको खोला तो यहाँ पर देखा कि यहाँ कुछ सोल्डर वगैरह किया गया है। तो एक बार और
हम इसको पावर देते हैं दोस्तों, और हम इसको हल्का से इस प्रकार से हिला डुला कर देखेंगे कि इसमें से अगर हिलाने डुलाने से आवाज़ आ जाता है तो हम इसको प्रॉपर अच्छे से जोड़ेंगे दोस्तों, इन वायरों को अच्छे से जोड़ेंगे। उसके बाद ये समस्या ठीक हो जाएगा, क्योंकि इसमें शॉर्ट सर्किट वाला किसी भी प्रकार से तो इंडिकेटर नहीं जल रहा है, आवाज़ का ही बस समस्या है। और बोल भी रहा था कि कभी कभी आवाज़ आ जाता है, कभी कभी चला जाता है दोस्तों। तो इस प्रकार की समस्या जो एल्युमिनियम के ट्रांसफार्मर होते हैं दोस्तों, आउटपुट ट्रांसफार्मर, वहाँ से आता है। तो दोस्तों मैं जल्दी से सेट करके आप लोगों को यहाँ पर हम हिलाकर इस प्रकार से रगड़ कर देखेंगे दोस्तों कि हमारा आवाज़ आ रहा है कि नहीं। और बॉक्स हमारा बिल्कुल भी सही है दोस्तों, बिल्कुल ठीक है। आप उस चीज़ में मत ना रहिए कि बॉक्स का वायर को लगा दिया फिर इसका बॉक्स वगैरह ख़राब होगा, तो ऐसा धोखाधड़ी वाला मेरा काम नहीं है दोस्तों। तो जल्दी से मैं इसको आपको दिखा देता हूँ फॉल्ट को। तो दोस्तों हम एक प्लास्टिक के चीज़ से फ्रेंड्स इसके जो कनेक्शन है उसको हिला डुला कर देखते हैं कि कहीं पर हमारा नॉइस आ रहा है कि नहीं। उस फॉल्ट को आपको लाइव दिखाना चाहते हैं दोस्तों, लेकिन मैं यहाँ पर हिला डुला रहा हूँ फिर भी से आवाज़ इसमें आ नहीं रहा है। जो सरसराहट की आवाज़ आता है या फिर कुछ हमिंग जैसा आवाज़ आना चाहिए वो इसमें आ नहीं रहा है दोस्तों। लेकिन ये 100% फ्रेंड्स इस आउटपुट ट्रांसफार्मर से ही है, जो कि इसमें एल्युमिनियम वाइंडिंग है, तो इसमें कनेक्टिविटी अच्छे से नहीं बन रहा है फ्रेंड्स। इसी कारण से यहाँ नो साउंड हो गया है इस एम्पलीफायर में। तो इसको अच्छे से काम करने के लिए फ्रेंड्स हमें इसके चैनल को उतारना पड़ेगा और इस ट्रांसफार्मर को बाहर करना पड़ेगा। उसके बाद हम एक बढ़िया वाला वायर लेकर इसमें जॉइंट लगाएंगे दोस्तों। तो जल्दी से मैं इस ट्रांसफार्मर को बाहर निकाल कर आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, इसके चैनल को हम यहाँ से एम्पलीफायर से अलग कर चुके हैं, देखिए दोस्तों। और ये बहुत ही वजन है फ्रेंड्स। इसमें ट्रांजिस्टर देखिए 5200 ट्रांजिस्टर लगा है फ्रेंड्स, TTC 5200, और 10-10 का पेयर है। और इस पार भी 5200 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है फ्रेंड्स, देखिए। और ये हमारा निगेटिव और पॉजिटिव वोल्ट से चलता है दोस्तों। तो मैंने इस प्रकार के एम्पलीफायर के जो सर्किट डायग्राम है फ्रेंड्स उसको ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूं कि जब हम कोई NPN ट्रांजिस्टर को निगेटिव और पॉजिटिव सप्लाई से ऑपरेट करते हैं तो सप्लाई कहां कहां पर देना पड़ता है, क्या चीज़ का ध्यान में रखना पड़ता है, इस चीज़ की जानकारी मैं पहले ही दे चुका हूं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर हम इसके जो चैनल को है इसको यहाँ पर रख लेते हैं दोस्तों, और हम एम्पलीफायर के को और निकालते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर हम आउटपुट ट्रांसफार्मर पर काम करने वाले दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा फ्रेंड्स जो अच्छे से कनेक्टिविटी नहीं बन रहा है दोस्तों, इस चीज़ को हम सही करने वाले हैं। तो हम इसके भी वायर को उतार लेंगे दोस्तों। एक बार इसके कनेक्शन को हम समझ लेते हैं कि कौन सा वायर कहाँ कहाँ पर जुड़ा है दोस्तों। तो ये दोस्तों पूरा एल्युमिनियम का है फ्रेंड्स। इस प्रकार के जो एम्पलीफायर में महंगे मिलते हैं फ्रेंड्स, तो जो कंपनी वाले हैं उसको इसमें कॉपर का डालना चाहिए दोस्तों। तो मैं जल्दी से इसके ट्रांसफार्मर को निकाल लेता हूँ। देखिए दोस्तों, हम आउटपुट ट्रांसफार्मर को यहाँ पर निकाल कर रखे हुए हैं और एम्पलीफायर को फ्रेंड्स हम यहाँ पर रख दिए हैं दोस्तों। इसमें लूज कनेक्टिविटी की समस्या है, उस चीज़ को मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये सिंगल फीडबैक वाला आउटपुट ट्रांसफार्मर है फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए 5 पिन दिया गया है, तो इसमें पहला हमारा कॉमन हो जाता है। और ये 2 ओम, ये 4 ओम, 70 वोल्ट और 100 वोल्ट, इस प्रकार से इसमें स्पीकर आउटपुट निकलता है फ्रेंड्स। और यहाँ पर जो हमारे ट्रांजिस्टर 5200 ट्रांजिस्टर लगते हैं उसका इमीटर और ग्राउंड इस प्रकार से दिया जाता है। तो दोस्तों इसके समस्या को मैं अभी आप लोगों को लाइव दिखाऊंगा तो समझ में आ जाएगा दोस्तों। तो चलिए इसमें क्या समस्या है उस चीज़ को मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, हम जब सीरीज वायर से इसको चेक करते हैं फ्रेंड्स, अभी मैं आपको लाइव दिखाता हूँ इसमें समस्या क्यों क्रिएट हो रहा है, कैसे बन रहा है समस्या, उस चीज़ को मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। तो ये मैंने सीरीज वायर को जैसे ही टच किया फ्रेंड्स, तो ये देखिए चिंगारी यहाँ पर निकलता है। और जब हम इसके पॉइंट पर फ्रेंड्स, ये हमारा कॉमन है और इसमें हमारा ये कॉमन है मतलब ग्राउंड है फ्रेंड्स ये, और ये 2 ओम
ये 4 ओम 70 वोल्ट 100 वोल्ट इस प्रकार से ये हमारे आउटपुट निकलता है। तो जैसे कॉमन और हम इसमें जब टच करते हैं दोस्तों, तो कभी कभी यहाँ पर स्पार्क होने लगता है। तो इसी वजह से फ्रेंड्स हमें कभी कभी एम्पलीफायर में आवाज़ आ जाता है और कभी कभी चला जाता है, साउंड नहीं आता है, और कभी कभी आ जाता है। उसकी समस्या यहीं से है दोस्तों। ये देखिए, जैसे ही हम थोड़ा बहुत इसको इस प्रकार से हिला देंगे तो इसमें यहाँ पर स्पार्क होने लगता है दोस्तों। तो इसी समस्या की वजह से हमारा साउंड की दिक्कत आता है, और इस एल्युमिनियम ट्रांसफार्मर में अक्सर ऐसी समस्या देखने को मिलता है। तो हमें करना क्या है, तो हमें दोस्तों इसके जो यहाँ पर काला काला सा दिख रहा है दोस्तों, ये देखिए, ये जैसे फ्रेश दिख रहा है और इसमें अंदर में काला काला सा दिख रहा है, उसको अच्छे से साफ़ करना है फ्रेंड्स। उसके बाद हम इसको फिर अच्छे से लपेट देंगे और प्लास की मदद से इसे अच्छे से टाइट कर देंगे फ्रेंड्स, ताकि कोई डिस्क कनेक्टिविटी जो हमारा कनेक्टिविटी अच्छे से बने रहे। और इस पार को भी देखिए, यहाँ पर जला हुआ है, तो यहाँ भी हमारा कनेक्टिविटी अच्छे से नहीं बनता है, इसी कारण से ऐसी समस्या इसमें हो रहा है दोस्तों। तो मैं इसको प्लास से अच्छे से दबा दूंगा और यहाँ पर जो अंदर में काला काला है उसको पूरा साफ कर लेंगे दोस्तों, तो ये समस्या हमारा ठीक हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमने आउटपुट ट्रांसफार्मर पर जहाँ पर कनेक्टिविटी अच्छे से नहीं था फ्रेंड्स, वहाँ पर हम एक एल्युमिनियम वायर को इस प्रकार से अच्छे से लपेट कर पेंचिस की मदद से फ्रेंड्स अच्छे से टाइट कर दिए हैं, ताकि स्पार्किंग ना हो फ्रेंड्स। और स्पार्क भी हम इस प्रकार से बना दिए हैं। और यहाँ पर देखिए, जो डिसकनेक्टिविटी बन रहा था उसके लिए हम यहाँ पर एक नट बोल्ट्स का उपयोग करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, नट बोल्ट को हम कसेंगे इस प्रकार से, तो ये हमारा बिल्कुल चालू हो जाएगा। तो दोस्तों, आउटपुट ट्रांसफार्मर को जल्दी से हम बॉडी पर फिट कर लेते हैं, उसके बाद हम कनेक्शन करके आप लोगों को दिखाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, हमने आउटपुट ट्रांसफार्मर को यहाँ पर फिट कर चुके हैं, और इस वाले देखिए ज्वाइंट किए हैं फ्रेंड्स, जो हमारे कनेक्टिविटी अच्छे से नहीं बता रहा था उसको हम कनेक्ट कर चुके हैं। और ये देख सकते हैं, हम एल्युमिनियम वायर से अच्छे से कनेक्ट किए हुए हैं, और चैनल को भी यहाँ फिट कर लिए हैं दोस्तों, और स्पीकर का भी कनेक्शन कर दिए हैं। तो अब हम इसको पावर देकर देखते हैं दोस्तों कि इसमें साउंड आया कि नहीं, जो समस्या इसमें था वो हमारा ठीक हुआ कि नहीं। तो देखिए, मैं पावर को दे देता हूँ। तो ये देखिए, पावर हमारा ऑन हो गया दोस्तों, लाइट आ गया। अब मैं आपको हमिंग सुनाता हूँ दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ नॉइस आ चुका है और हमारा बिल्कुल ये ठीक हो चुका है। देख सकते हैं दोस्तों, हम यहाँ पर साउंड प्ले करके आप लोगों को दिखाते हैं किस प्रकार से इसका साउंड। तो देखा दोस्तों, हमने किस प्रकार से इस एम्पलीफायर को सही किया, और बिल्कुल अब ठीक हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों, इसी प्रकार के जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए दोस्तों।